तो चलिए इसको सप्लाई दे के दिखाता हूँ किस तरह की प्रॉब्लम है। देख सकते हैं सप्लाई देने से किस तरह से हमिंग का साउंड आ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो इसको किस तरह से रिपेयर किया जाता है इस वीडियो में दिखाऊंगा, तो वीडियो में बने रहिए। देख सकते हैं स्पीकर में कितना हमिंग है, सिर्फ हमिंग है और कोई गाना वाना नहीं बज रहा है। तो इसे क्यों रिपेयर करना आज बताएंगे। इस तरह का प्रॉब्लम ज़्यादातर ये ट्रांजिस्टर लगा है 3, इसमें से कोई एक ख़राब होने से इस तरह का प्रॉब्लम आता है हमिंग के। तो चलिए इसको चेंज करके देखते हैं कौन ख़राब है, चेक करता हूँ। तो निकाल के दिखाता हूँ। सबको बेरा बेरी चेक करना है। तो पहले इसको चेक करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं शॉर्ट है, पूरा बता रहा है। पूरा नहीं बताना चाहिए, एक साइड सिर्फ बताना चाहिए। एक साइड बताते हैं तो फिर सही रहता है। इसका नंबर है 548B। 548B है। तो इसके जगह में ये ख़राब है तो दूसरा चेक करके दिखाता हूँ। पहले इसको चेंज कर लेता हूँ। तो चलिए मेरे पास एक दूसरा है, उसको भी चेक करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं बिल्कुल सही है, इसी को लगाऊंगा। देख सकते हैं यहाँ पे इसका सिंबल बना है, तो इसको इसी तरह से लगाना है घुमा के। तो अभी चालू करके दिखाता हूँ, गाना बजता है कि नहीं बजता, ठीक हुआ है कि नहीं हुआ। देख सकते हैं लाइट आ गया है। तो देख सकते हैं इसमें आवाज़ आ गया। अभी मैं ब्लूटूथ कनेक्ट करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं नीचे में आ गया।
देख सकते हैं